Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you, acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon. And I'm up all night, howling at you. Tables have turned. हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल सफीना किचन। आज हम बनाएंगे छेना मुर्की। यह बहुत आसानी से बन जाती है, खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। ट्राई करें आप भी इसे बनाना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ना किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें। हमारे साथ शुरू करते हैं। 200 ग्राम पनीर लिया, छोटे छोटे पीस में काट लिया। 1 कटोरी चीनी, 1 चम्मच केवड़ा वाटर, 1/4 चम्मच इलायची पाउडर। इंडक्शन ऑन किया, फ्राई पैन रखा मीडियम आंच पे। चीनी ऐड करेंगे 1 कटोरी, 1 कटोरी पानी। चीनी घुलने तक धीमे धीमे चलाते चुकी है। अब एक तार की चाशनी बना लेते हैं। अब हम चेक करते हैं हमारी चाशनी तैयार है कि नहीं। चाशनी बनकर तैयार है एक तार की। इसमें पनीर ऐड करते हैं। मिक्स कर लिया। अब अच्छी तरह से चलाते रहेंगे, धीरे धीरे बराबर चलाते रहिए। इसमें केवड़ा वाटर ऐड करते हैं, इलायची पाउडर ऐड करते हैं। बराबर चलाते रहेंगे। पनीर को लगातार चलाते रहेंगे, इसलिए कि इस पे पनीर पे चीनी की कोटिंग अच्छी आती है। छेना मुर्की बनकर तैयार हो गई है। चाशनी गाढ़ी हो गई है। इसको अब स्टैंड पे रख लेते हैं। हमने छेना मुर्की को स्टैंड पे रख लिया है। बराबर चलाते रहेंगे जब तक ये ठंडी ना हो जाए। छेना मुर्की बनकर तैयार है। इसको डिश आउट कर लेते हैं। छेना मुर्की बनकर तैयार है। यम्मी, टेस्टी, डिलीशियस। इसको बनाना बहुत आसान है। इसको आप ज़रूर ट्राई करें। अपने अनुभव को कमेंट बॉक्स में शेयर करें। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें।